अभी हमने निकला है पूरा गियर बॉक्स को कैसा करना है वो मैं अभी दिखा देता हूँ। तो अभी ये मैं शॉर्ट्स बता रहा हूँ कि आपको पूरा वीडियो लिंक जो है वो पूरा डिस्क्रिप्शन में दिखे, और मेरा दूसरा जो वीडियो है पूरा वीडियो उसमें आप डायरेक्ट जाके आप काम कर सकते हैं। ये भी हमारे निपुण सर है, ये हमने हमारे साथ क्लास ज्वाइन किया है, तो क्लास में वो अभी सीखने के लिए यहाँ पे आ गए, तो हमने उनको सिखा भी रहा है। तो यहाँ पे इसको जो स्प्लच असेंबली है उसको यहाँ पे लॉक रहता है, 4 लॉक, चारों लॉकों को एट ए टाइम पकड़ के उसको इस तरीके से खींच लेना है। तो इसको अभी पूरा बाहर निकाला है हमने। तो उसके बाद ये जो है आपका स्प्रिंग इसको निकालना ज़रूरी होता है। हमारा पूरा अभी गियर बॉक्स खराब हो गया है, यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये पूरा खराब हो गया, यहाँ से पूरा ऑयल पैर पूरा बाहर आ गया है। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल में सब्सक्राइब करके रखिए, तो आपको हर बार नया नया वीडियो आते रहेंगे। इस तरीके से हमने आपको दिखाएंगे।